रामायण एक प्राचीन हिंदू महाकाव्य है जिसे ऋषि वाल्मीकि ने लिखा। यह भगवान श्री राम के जीवन की कथा है। राम राजा दशरथ के पुत्र थे जिन्हें उनकी पत्नी कैकेयी ने वनवास भेज दिया। राम का साथ उनकी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण ने दिया। रावण लंका का राक्षस राजा सीता का अपहरण कर ले गया। राम ने समुद्र को पार करके लंका पर चढ़ाई की और रावण का वध कर सीता को मुक्त किया। राम की सत्य, धर्म और वीरता की कहानी हमें जीवन के मार्ग पर चलने की प्रेरणा देती है।